आज मेरे पे हेड तुम से थे हाली फिलहाल खुद नाले हेड नाले खुद थे तुम से एक छोड़ तुम से सब फिराने उठराने थे ठीक है ना कितनी ना उनका कोई होवे के साथ कोई वापस कितनी आवे बात ठीक पानी देख निकलता था थोड़ा तेल पानी बिलाल ना आए तेरा नाम क्या है मोहम्मद काजी बिराज दे रहे अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है जी तबे से ठीक है मैं हमद नहीं तो यूट्यूब चैनल दे पे हो वेले यार व्लॉग मैं उम्मीद करूँ तो सारे ठीक हो तो खुश रहो आबाद रहो वस रहो जनाब आज वेंदे पे शीधु किरे वेंदे पे आज बड़े दूर वेंदे पे दूर वेंदे पे तो पता क्या नहीं किधर वेंदे पे मेरे पता है भी हमारा अगा जो हैं चलो जिथे वेंदे पे आए तो वहीं वहीं तक माहौल दिखे तू ते तकरीबन सारे को 100 किलोमीटर है सारे घाट तो जिथे वेंदे पे 100 किलोमीटर है इंशाल्लाह उथे तक अगु वांदे थे नहीं नहीं तो तोड़ वांदे थे तू अगु वांदे थे ने शुरुए नाल अपने आज अल्ताफ है इशवाक अब्दुल्ला नाल ते बाकी जेडी भई आवाम है भई नाले दे हाट ते गए खड़ोते उथे जुलते था उठा उन्ना नाल तो गाश पुलवे ने तो उन्ना को मिलवे ने ते इंशाल्लाह वाल निकलते हैं तोड़ पेट्रोल जी सुपे ने पहले ओए पेट्रोल बॉय भी शिदवा अब्दुल्ला साहब तांग की देखो अब्दुल्ला में नाल जुलदा अब्दुल्ला किदिया यार किदिया सीधे छोर परे मजाक लुका छोड़ मसा ते कोई नहीं जुले आज अब्दुल्ला बिल्कुल तो घर खड़ो वहां यार घर खड़ो वहां यार गर्मी बुला के हवा लगती है हवा मोरे लगती देख ओ मोटरसाइकिल ले हवा लगती है एक पानी से नहीं पिले तो जुलो अल्लाह खैर करे थी आओ अल्लाह आओ बहु मोटरसाइकिल जूती कहने पाया जूती पा करे नहीं मैंने यार जुलो कोई नहीं था जूती पा दले ओ हेड के खड़ो नहीं के दुल्ले पा जल्दी जूती पा चलो हाल ओए रोड तेरे मामे दा आधे मोटर खराड़ दिया हैं मोटरसाइकिल आधे क्यों कराई जाए रोड अपना चल जुलो भाई डो जुलते हाली आवाम को आ तो मेरे पे हेड दे वहां पहले पेट्रोल पे ने तो जेरे बंदे थारी इंतजार करन थे तब ना नाल मिलवे ने ते गाश पे लेने आवा दुआ 10 दे किते मैंने पे 10 दे आवाम को यार इंतजार तू आप 10 दे आज आ मेरे पे हेड तो से हाली फिलहाल अपने नाले हेड नाले हो जाते ते आवाम इंतजार हो गए ते तो पूरा गाश पे उठे में तो ना मिलवे ना ते हेड तो से मेरे पे वीडियो में दिखाई ज्वाइन कौन बना ज्वाइन हो रहा है दुनिया गास गाल लगा हैं कर दिया था ना ऐसे हाली है अब्दुल्ला से वजह से परेशान बैठे थे अब्दुल्ला ने तांग के देखते पे ना जुलदा बाहर को ये कहना ते एक जो चक्कर बैठे अब्दुल्ला जगह बनावा जगह भैया कार हो दरिया से पहुंच गए हेड चिनाब रिवर जो अपना ड्राइवर मोहम्मद सही से इमरान पे अपने पीछे वाली जी आवाम भैया ने भैया खलील और आगे मोटरसाइकिल जाए आज इशवाक जरा कितना की थे वो वापस चला गए भाजी साहब है खलील और बैठे दिया पानी पहले वो चौथा किलोमीटर है तुके हेड तौंसा कोटा हो रही है शरकत कौन है मेरा ड्राइवर शरकत है ओए तू उधर शरकत है मैं हां मैं केड़ी शरकत ओ आधे शरकत है ज्यादा कोई गाल नहीं यार शरकत मांग रहे हैं गाल है अच्छा चलो इन्हें बता तू 100 रकम शरकत है भैया
साढ़े तकरीबन 5 मोटरसाइकिल हैं पे ते 3 नाल कट्टे होते हैं, बाकी 2 मोटरसाइकिल जे हैं वो पीछे हैं पे वो या कौन आने जिम्मे खाने तो जल्दी मोटरसाइकिल तो गपशप लेने हैं ते बाकी मिलने हैं इंशाल्लाह। वीडियो को सारा पूरी दिखाए। अगर मैं मेरे को चिंता कोई बंदे मेरे को आधे बयान आदे खुशियां हैं भैया कोई नाम और हमारी वीडियो ध्यान कीजिए ना। अगर मैं देखो आके मैं अल्हम्दुलिल्लाह सुनी है पे किया है नहीं हम पेट्रोल पंप पे पहुंच गए हैं ते जवान पे जुड़े पे तो सही साहब पेट्रोल लेना पे भी अपना जो मोहम्मद खलील साहब यही पेट्रोल पुआने पे पेट्रोल पूरा थी। अरे 0 मिनट चेक करके ना पेट्रोल पूरा जी जी सोतर क्या हाल है? ठीक ठाक तो ठीक है फिर भैया सोतर क्या हाल है? ठीक है तो ठीक है हाँ भाई सोतर बस सोतर तुम्हारी नगरी वेंदे पे और तुमसे तक फिराने टराने था ठीक है ना गिद्दी वेने उनका कोई होवे के था कोई वापस गिद्दी आवे बस ठीक है सही अपना सोतर इना दा जरा नानका जरा घर है तुमसे पे जी हां मल्ले खलील डेरे वाल बलोच है भैया तो सही है पेट्रोल पे पे जवान काम ठीक है पे भैया सोतर क्या हाल है? ठीक ठाक तो क्या हाल है? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह क्या हाल है? लाले तो सजरी तैयारी है भाई। अच्छा देखो दरबार तक मिल दे वाला भाई इंशाल्लाह कोई याद हेड देवे पे तू बजर हेड देवे सुना इंशाल्लाह बाकी जो पिता वाला का तैयारी देनी और भाई पहुंच जाए चलो वाली ना मतलब दरबार दा मूड है हां बाकी इंशाल्लाह वाला का चलते हैं वाल तो वाकई दरबार में हां इंशाल्लाह चलो दरबार जी तू साख सो लगे चलो दरबार में मैंने पे ओए शिदू किधर गए? शिदू गायब थी के शिदू देखो तो यहां पर एक मोटरसाइकिल है ये ते दुए एक जवान दी मोटरसाइकिल है एक 100 ट्रक मोटरसाइकिल है सोदर चौक पेट्रोल पाई भी आज सुविधा नवा मोटरसाइकिल तो टैंक फुल करा है टैंक पहले फुल नहीं जी क्या हाल भैया? ठीक ठाक तो ठीक है पहुंची वे कितु देवे दान देवे केरे लागे हैं मान जो माशाल्लाह चलो हाथ दिला दो वाला है ठीक है नहीं आना और हेड पहुंच गया है तैयार है पानी आना पे एक पानी रात में जितना मैंने पे
कोट जो कोई पिछू आवाम रुकी होता है पहले ठंडे ठंडे बोतल ठंडा जूस पी करूं कोई जूस पीने पे कोई बोतल पीने पे कोई दिन क्या क्या पीने ऐसा तो दिखा रहा हूं कोट दू 14 होते थे लेकिन कोट दू प्लस ऑफर और जवाना वाला में जूते के खाने पीने खावन दा खा दू दरिया मच जाती इधर के पीवन दिखने अब ओए केला जूस हो गए ए सेब केला वाला जूस है चिट्टा दिया वाला अच्छा जवाना तू क्या पीना पे जूस पीना पे जाना तू ही तू क्या नहीं पीता क्यों जूस पीते हैं भाई जाना तू जूस पीना पे आधा लगा जूस पीने पे तू क्या पीना पे अच्छा जूस पीना ठीक है तू पीले थे अरे हाँ भाई सोचे जूस पीना पे सोचे में आके जवान बैठे थे कोई बोतल से तो यहाँ पर मलेर सही से जूस पीना पे बाकी पे बोतला पी लेते शीतवा तेरा जूस भरना पे है बोतला पीना पे पेप्सी है चेक जाना चेक अल्हम्दुलिल्लाह है तुमसे बिराज से पहुंच गए हैं बिजली के वजह से पानी दरिया में फुल किया देखो दरिया फुल किया भाई फुल पानी प्रेशर है तो आज पानी आंदा पे आदम जगह लबदे बताया जितना कर बावने जो पारा कासी ते उन्हें पारा का ख्याल जुड़ने होता है कि खाने हैं पानी में रात करने हैं तो रोटी जब बंद करने रोटी खाने हैं कुड़ी कुड़ी लोग मच्छी लाने कुड़ी कोई ना ना डर लगता पानी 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 का शोर को आवाज यार तो आपको पता नहीं आंधी पे नहीं आंधी भाई लेकिन सारे कितना आवाज शाह शाह दौड़ दी भाई पे आवाज ना पे होंगे बड़ा तेज पानी डाला भी यार बड़े पानी पानी आया फुल बसे एक साइड से
जवानो अगे जुलो फायदा क्या नहीं खड़ो मरदा डर नहीं लगा अल्लाह ना डर लगा बदे चलो जुलो इतना खड़ो फायदा क्या नहीं वो पर पारा के बड़ी बेहतरीन पारा के माहौल जुलो पारा के जुलो और ना के छोरो को बेहतरीन ये साइड तो पारा को हमने दर्जे पे सामने सावा दर्जा पे ये पारा के पानी डेग निकलता है बड़ा तेज पानी है यार और लावना शावना कहीं नहीं द्वार देना खड़ो दे सही साहब पीछा थी खड़ो पीछा थी वो घनी महीना चक्कर आने पानी बहुत तेज है स्पीड पानी बहुत तेज है ये जो सैलाब आया हुआ ना ते पानी ही मौजूद दरिया जो फुल आंदा पे ना था पिछले साल स्कूल के ट्रिप ना लाया थे कहीं परली का बैठ रह गया थे लेकिन आज पानी फुल है बावन कहने सोदर पारा के चलते पारा के हाँ जुलो चेक करी सही साहब पारा के चलते तक पानी बहुत तेज है भैया जवाना ये जगह ना 2018 ट्रिप ना लाया थे हां ये जगह बैठे के था दे ए आथा इथा कन बैठे आदे तकरीबन ये जगह दे नाल आयु जगह फुल पानी थी तले हां तले जगह आथा थे कन ब्याह दे के चावल के ध्यान ना ऐसा ब्याह चावल के ध्यान ते आज वो जगह फुल क्योंकि सैलाब आया वदे पानी बहुत ज्यादा है भैया 2018 आया था ना था तकरीबन 18 नहीं 2018 आई 2020 आया अच्छा 2020 आया ते मैं भूल गयो था ऐसे ही ब्याह था चावल खाते चलो शी तो चलो हाँ सोदर खारे से कोई खारे से कोई मेरा धान इतनी वाल धान है तो भी मार रोटी खा के ठीक है हाँ सही है सोच रखा मारे मैं धामने तेरे अपने सही से आप तेरे को कहीं खारे खारे क्या नहीं हुए ना ठीक है धान ज़्यादा सारा कहा निकल रहे रूपा रुके हैं लेकिन इतना पारा के मज़ा नहीं आया क्योंकि रोटी का खावन पीवन माहौल तो तरह सही क्या नहीं तो वाले मतलब पीछे झूलते हैं जितों कहना पारा के दरिया क्रॉस की मतलब वापस पीछे में पे तो उठा के मच्छी आ रहे ढेर सारे यही मैंने मच्छी का माहौल चलता को दिखाने मच्छी उन्हें खाने हैं तो जहाँ खावनी हो उन्हें कितने भेज दो टेंशन क्या नहीं मतलब वापस मैंने पे नहीं आई दे वैसे खाली मछली करने होते हैं तेरे देवाल जिडे वजन आते नाल पिछू हैं बोले वापस मैंने पे चलो जो है ना अगू वाल मछली खाने हाँ चल लंगे हुए घोड़े का ख्याल कराए नजारा सही नजर था भाई सोच डाडी जगह गिरना यार कमाल ना कमाल कर सो साहब को शायद पता कहना है पहले दफा अनुमान नहीं तो बड़ा बता में ना आसा पारा के छोटी पारा के मायदे रोटी छोटी खाने निकल बाल धान मोटरसाइकिल खड़ाइया ते तक मच्छी किने मच्छी पहले खाने सही के खार आपने खारिज खत्म कर अरे खारिज खत्म करे ना जल्दी लाया मोटरसाइकिल तो सो खारिज मानी नहीं पाई थे आधे पीछे चलो भाई वापस बिस्मिल्लाह रहमान रहीम सोदरी में होले टुरदा वांज ते को सेंधी जी पकड़े तो सेंधी जी के ढे तो ते को टेंशन ना गेन आ ठंडी जगह दे था वो मां जे गर्मी होती है कि धूप निकले होती है अच्छा सोच आप गा सुन मुल्तान ठंडा ही में तो इतना गर्मी ज्यादा कोई हां इतना गर्मी ज्यादा ना मुल्तान भैया दरवान पानी भर गए ते पानी दी तक जगह कहने देखो बड़े बड़े दूर दूर तक बाल धाने होते
परली साइड जी वो झिकी है कोई ओरली साइड झिकी कहनी देखो बाल बदे होंगे कश्ते खड़े होंगे हाँ हाँ हो समझ नहीं समंदर है वो समंदर ऊपर किनारे नजर दे पेन पे ठटे करने ते जवान जूते शूते लेंदे पेन आप जूते लाई खड़ोते हैं जवाना जवाना ओए जूते ला जूते सो दे के ना पे धाना पे है वो वाकई तो खर्ची वाकई खालिद सही बती अच्छा मैं मजाक समझी होता हूँ खालिद मैं क्या नहीं अच्छा वाकई खालिद सही बती ओए अल्लाह नवाज दिखा में मेरा ओए मेरे असले का ख्याल कर केड़ा तेरा असला है ओए ओए के दिखा में डाडा असला मारी बता यार ए बुलेट प्रूफ है आजकल आदे फिरदा पे खतरे पकड़ ना दुआ पकड़ी को ओए बाहर निकल आए ये शो पठा दी के अंदर शाम पे बदी उन्होंने ख्याल करे नांग झांग शिदवा चल जवाना शाबाश जूती ला तेरा कद छोटा तो लोड़ वैसे नहीं लोड़ दे फोटो दिख रहे फोटो और दे फोटो दिख मोबाइल वाज वाज सोच वाज खलोते तो कुछ हेड से नहीं तू पकड़े तू सेंध तू पकड़े तू देखू ओ बाल दे काम देख जीते बाल दे काम देख ऊपर तू गए नहीं यार अल्लाह दे पारो है ये वाम पिछू यके अब सोच रहे धाने पे धाने नहीं बाद में पानी एंजॉय करने में होते हैं पानी ते आसे हम जूते लाई होते हैं वेने आवे चंदे वाल भी क्या ए क्या पानी तो झिका क्या भाई झिका पानी क्या नहीं नॉर्मल पानी है ये के होले जवाना रे जवान कपड़े कुंजना पे कौन बिस्मिल्लाह पानी बड़ा ठंडा यार बाला दे काम देखो बाला दे मैं तो बाला मिल ओ मोटरसाइकिल किंदी है छोटे गाल सुने दिया कितु दे हेड दा हेड दा पानी अगा जिका ऊंचा अगा पानी थोड़ा अगा ए ऊंचा पानी है निक्का निक्का चलो तेरी परवाह दिखावा थोड़ा जी इधर दूर ना मने बल्दी में लगा पे मैं सारे हां ख्याल करें जित ओए ओरा आइडिया मन ओ छोटे आइडिया ओरा तू दिया भाजा बाल के जिम्मे लग दे पना भाजा मैंने इस यार वीडियो वाले साफ आंदी पे ना उस यार ब्लैक आंदी तेरी कौम क्या है भाई हैं कौम के मैया ली कौम है गाड़ी स्कूल पढ़ दो ने कोई ना पढ़ दो ने कितनी क्लास है जे दूजी है जे तू कितनी क्लास है जे छोटे हैं मानने जे ना क्या तेरा हैं बिलाल ना है तेरा नाम क्या है मोहम्मद कासिम भिराज तेरा मुलेरे तू तो मेरे गर्मी पूरे थे गुजार देने में धान दे अच्छा कोई तालाब कोई स्विमिंग पूल क्या नहीं जिम्मे भाई जिम्मे तालाब भरे होने टूबेल शूबेल भरे होने क्या नहीं होंगे शिदवा ओए एक वाल दिखावे के जाए ओए कोई ना खल्लाई पागल ख्याल कर बारह तंग करे ने तो यके आप दे सके वे खान एक खानदान दे एक आपरा खानदान चलो घर में चलो शाबाश चलो ओ बाल नहीं होते जी मैं तलाश धाने होते होंगे टूबी का मजा नहीं आया टूबी का तो बात मैं क्या नहीं था वाह जी हिंदू नहीं धांदे जी हिंदू गंगा धांदे होते वो काम दिया पे कश्ती होती कश्ती में गाँव लेने वहीं अस्सलाम वालेकुम साजी क्या हाल है ठीक ठाक कितों थे साजी तू कश्ती हाल तू सही वे बैरू आए वे तू कितों मुल्तान आए वे भावलपुर जो आए वे हैं बाहर दे दो अच्छा कश्ती वाला कौन है कश्ती पता है क्या बन बाबा कश्ती वाला है ए ना ये कश्ती हाई साहब तुम्हारी है देवा एक मिनट देवा क्या उस्ताद है हाई साहब आप कश्ती तुम्हारी है भाई ते कई हिसाब किताब गिनते हुए सीधे बाल दे कमरे के बाल के तक सीधा बेरी खोले चलू है हाँ छेक रखे ना बेरी पूरी हुई थी अल्लाह नवाज रस्सी खोले ना खोले तू के इतु वर्षों दे आपने दरिया चिनाब भी निकला हूँ चल
मथरू पे धावन वाले पास सब टाइम जवाना में तो भूख लगी होती है कोई सारी बात ये जवानी में धाने पेन जी इन्होंने वापस न वजन हो एंजॉय की धान बाहर खड़ा है अच्छा तो अल्लाह नवाज तेरे को बैर क्यों खड़ा है तेरे को तू दरिया खराब करे ना पलीत करे ना दरिया तेरे को नहीं वजन क्यों ओए गाल सुन देख तेरे गाल सुन मेरी तू बेचना वाले तेरे को धावा डाल नहीं आता मत ना चौ वजन ठीक है ना बचावना चाहिए क्या नहीं ठीक है एक बंदा तो मैं दसा कि हैड मोहम्मद दरिया इो दरिया हैड मोहम्मद वाले बड़ा दरिया तुमसा है तो इो दरिया जो हाली फिलहाल इतना पानी छुट्टा पे ये दरिया हैड तुमसे वेंदा हैड मोहम्मद वाला ये पानी हैड मोहम्मद वाले दरिया दे वेंदा पे तो जो दरिया पता नहीं कि टीपी लिंक कैनाल लिखा पे पता नहीं कि दरिया है इन्हें पता कहते बाकी ये जो इडू वाला है सजा ये हैड मोहम्मद वाला पानी इे वेंदा पे इस साइड हैड तुमसे इस साइड तुमसे वाला पानी एक यार इतना पहुँच गए तो मच्छी खाने रोटी खाने क्योंकि वहाँ भूख लगी बजे के खादा पीता कह नहीं रोटी खाने गए पहले कह नहीं रोटी वाला सही बांधे पे नहीं तू कहना सारा मच्छी का आर्डर थी चौना सीधा दी मच्छी खा चेक भूख लगी वधी रले खाने हैं मच्छी का आर्डर दे देते हाली जवाना बाओ खड़ोते रहो जगह मिले तो 4 बंदे बैठ हो ना तू हाँ बाओ अरे पर वहाँ बैठी हाँ 4 5 बंदे थी सही है खुले डुले बैठ खा गए सो तब से ठीक है खुश हो किस से भी आए सही तो हेड ताउंसा बराज हेड ताउंसा बराज माने कौन के यहाँ गाड़ी बलोच है बलोच तो माशाल्लाह बड़ा दिक्कत सुन रहा है हर वे चलो माशाल्लाह मच्छी अपना अड्डा अपना है भैया जी अड्डा अपना चलो आज तो भाई जान को लाया मच्छी साफ सुथरी है पे हर पास फिरे हैं लेकिन सबको मच्छी तो पसंद है ये किमें किलो मच्छी किमें मच्छी 700 रुपये किलो लाई 700 रुपये किलो कोई डिस्काउंट नहीं करे अच्छा चलो आज मैं डिस्काउंट नहीं काट दूँ तो चल जी को चाहिए हो दरिया दे तो मैं दिखा रहा दरिया इनू में भी है हैड तो सजे पास रोड है भी खबे सजी साइड से पिपल वड्डा पिपल उन्हें तले बैठने से है मच्छी दरिया दी होंगी या फार्म दी होंगी दरिया दी भी होंगी सर फार्म दी भी जी साफ देंगे पे ओके दरिया दी मच्छी यानी खालिस माल जी खालिस सोच रहे आओ यार मच्छी आप हाथ ना लो दिखाओ अस्सलाम वालेकुम सजी की भाईजान भाईजान क्या हाल है ठीक ठाक है ठीक है बैठो देख सोच मच्छी देख फ्रिज एकदम रही है 600 रुपये किलो है साहब डमरा ठीक नहीं सोच किलो दाने कंडे कहारो नदी पिए नदी पिए किलो आई है वाला दाना काट दो 4 दाने काट दो सो किलो लेकिन किलो ठीक होनी है किलो वाले टेस्ट करो सही है चलो ठीक है वाले किलो वाले गाल करो पप्पे ये दाना पिए वाले मेरा टेस्ट कंडा क्या नहीं है किलो कितना करने आओगे कंडा चलो अच्छा ये चाओ कितनी है 4 मिनट किलो आता है ओ यार है एक बार गाल ठीक है उन्होंने मेरा मामा गाल कितने तो सोच रहे तू दा गाल सुन तो काम करो वाला तो बैठे होता है चलो नवा माल आया हूँ तो देख ये भी हम किलो वाले दाने देख किलो दाने खाली सही है ना शुद्ध सौ कितने तुल पे देखो मेरे में तो 6 किलो है अच्छा करवा रहे जितना सोच रहे दिला देखो क्या काट दूं ना बिल्कुल तो 6 किलो करा कोई टेंशन नहीं मच्छी सुथरी वे अरे दाना सुथरा पे सोच रहे दाना अच्छा तुली दी भाई तकरीबन चलो इतना तो खैर हाई साहब आप मैंने थोड़ी बात याद दी यार कोई गाल नहीं हाँ 6 किलो हिसाब लाओ घाट वत बनानी है 5 किलो करें पेन और 6 सोच गाल सुन दिलावर
यार 6 किलो ठीक है राज दिखाओ 6 किलो करो यार 6 किलो सोच ठीक वजन ले ओए शिदुआ हटो मैं पीछा 6 किलो वजन लो यार बंदा रोज थोड़ा बंदा वादा करे भाई हां सारा शिदु जुनून है होते थे क्योंकि इन शादी थी नवी ए देखो ये मच्छी हुआ खावे जरा 50 सके मच्छी का आर्डर दिया है जवान बाकी तकरीबन अद्धा तो पूरा घंटा लग पे क्योंकि हाली हूँ छिलेंदे पेंदे हूँ बने थे हूँ बाद मिसाले सारे ले तलेंदे 20-25 मिनट लग पे तकरीबन अद्धा तो पूरा घंटा साको मजीद लग पे मच्छी तैयार थी इवें जवाना कोई ना सोच इवें ना चलो सोदर तो ठिया है माल का सही तैयार थी ना नाल खरोवाना एक बंदा यार खरो दे दिया चलो बाल ठीक तू वहीं खरोता क्यों चलो वाल ठीक है बॉक्स को बोल लगी इतनी सबर बाद मच्छी आ गई है इस साइड तुम जवान आके मच्छी आ गई है तो एक चाहती वाले जवान 4 जने बैग ने यार 4 जने चलो मैं दे आना यार ये पास आना पे तो बाउ दे रोटी रख यार था सोत्र चेक काम कौन वाला हाँ रहता क्या नहीं किता उस्ताद जी रहते यार डूड उड़े हो जाए एक गिनो जाए यार कोई गाल नहीं ओए हाजल ताब ख्याल करे करने था सारे वीडियो को पूरा रेट करो सारे चैनल को सब्सक्राइब अलहमदुलिल्लाह जो डिठो मच्छी सच्ची अलहमदुलिल्लाह खाई दी राई थे आवाम ने फुल इंजॉय किए उन्होंने वापस घर वेंदे पे तकरीबन 5 घंटे 6 घंटे निकलो अदन वापस वेंदे पे इंशाल्लाह शिदुआ मच्छी का मजा आए क्या नहीं आया मच्छी मजा आए ना चलो इंशाल्लाह तो वीडियो ना मिले तो सारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक करो।